बहुत दर्द हुआ। हाँ रात में है ना, बहुत दर्द हुआ। दर्द हुआ हाँ वहीं पे? हाँ, फिर दवाई लेके आया तुरंत। ऐठेगा भी तो वो ऐठ रहा है। अब बहुत कम हो रहा है, हल्का हल्का। अच्छा। दवाई खाई थी और जो ट्यूब रखा हुआ था वो लगाया था। कागज रख लिया था उसके ऊपर से हमने, नहीं तो ये कागज रख लिया था, बनियान में चिपक जाता था। हाँ। कागज में ट्यूब लगा के लिया था, चिपका लिया था इसे। फिर रात में उसको दिया। कल बैठे थे यहाँ, बैठा नहीं जा रहा बिल्कुल। ऐसा होगा ना, दर्द होगा। बहुत दर्द हो रहा। हाँ। गए फिर यहाँ से 4 नंबर गए खाना लेने। यहाँ से निकल के गए थे, देखा खड़े हुए थे 2-3 लोग। कब? रात में? शाम में। हाँ शाम में? हाँ हाँ हाँ, वो वही दोस्त दोस्त खड़े होंगे, कानू वानू वगैरह। खानू भाई नहीं थे, दूसरे थे। हाँ तो वही बात। स्कूटी पे 4 नंबर गया पनीर लेने, कहीं मिला ही नहीं उधर। पनीर? कितने का? कंपनी बताओ। MI अभी के लिए? खराब हो गया। हाँ तो वो भाई है, MI का भी है, एमा का भी है, मोटो का भी है, लेनोवो का भी है। पोको पोको तो नहीं है? नहीं, इसी रेट पे है। भैया वो नथिंग बेच रहा था ये लड़का, कोई बता रहा था। पीले वाला है, इसमें ये नहीं पता कौन सा वाला 6 वाला है। हाँ हाँ हाँ। नथिंग नथिंग का कैसा माल था वो? ठीक है। कितने का? वो कितने का दे रहा? नथिंग? हाँ नथिंग वाला मांग रहा है कितना? 7.5। अच्छा 1256। नथिंग वन है वो, लेकिन नथिंग वन है। हाँ। कैमरा वैमरा देख लो, अगर तुम्हें सही लग रहा तो ले। बिल डब्बा वगैरह शायद है। मंगवाना उससे, देखेंगे। फोन कर दूंगा, आ जाएगा। कितने होगा? है कौन सा? रेडमी वाला। रेडमी का तो है, लेकिन कौन सा फोन है, कौन सा मॉडल पता है? कब लिया था हमें बता, ऐसे ही बता दो। वो 2 साल। 2 साल हो गए। 22.5 वाट का लगेगा, मिल जाएगा। केबल भी चाहिए? नहीं, टाइप सी वाली लगती है। हाँ तो 22.5 का लगेगा। हाँ हाँ 22.5 का लगेगा, मिल जाएगा। खाली रफ्तार चाहिए ना? 400 का। 4 अभी देखे नहीं गए 2 लड़के, Vivo Y12 और उसका है A1 के Realme C2 दीदी का हमारे पास बोर्ड रखा हुआ Y12 का। एक नोट बोर्ड में बोर्ड ले आएंगे, भेज देंगे। और क्या? जितने में बनवाएंगे उतना। यही तो बात है, इसलिए तो बहुत सारे निकाल के भेज दिए। क्या कर रहे हैं इतना? तो इससे तो खर्चा आ रहा है उसको। क्यों? नहीं नहीं, अरे मोबाइल में जैसे कोई टूटे फूटे फोन होते, वही कहते हैं भाई बना दो, ये हमारे खुद के रखे हुए हैं। उससे तो तुम पे खर्चा आ रहा है, किसी को दे रहे हैं, अरे आज में ये नहीं हो रहा है, ढीला है ढीला है, इससे क्या? इसलिए हमने बहुत सारे फोन देखो कवाड़े में, इससे हमने बहुत सारे फोन कवाड़े में भेज दिए। मैंने क्या क्या साला सिराइन हो। अब फोन कोई है? अभी नहीं है, अभी नहीं है। तुम्हारे पास? तुम्हारे लिए? हाँ मिल जाएगा। अरे हाँ मुन्ना भाई, तुम्हारे लिए फोन रखा हूँ, मजाक नहीं है। तुम्हारे पड़ते का ले लो। Realme और Redmi 9 है। हाँ Redmi 9 है, 332 है। तुम्हारे लिए तो बहुत बढ़िया है। 2500 रुपये का फोन है, ओरिजिनल फोल्डर है और गिलास बस चटका हुआ है, और कोई दिक्कत नहीं है। बढ़िया फोन है, ले लो। अभी मिल भी रहा है, ले लो। हाँ बताओ तो मैं दिखवा दूंगा, अभी तुम्हें दिखवा भी दूंगा। अरे तुम तो फिर बाद में देखो, मुझे पता है। तो ऐसे होता है बात का, हम लोगों को तो बात का बात ही हो जाती है। चक्कर अभी
देखने पे तुरंत ही ले जब सही भी है। हाँ देखने हाँ तो फायदा बिल्कुल नहीं। बिल्कुल, वो तो है हकीकत बात। मज़ा भी तभी आता भाई, मज़ा तभी आता। हमारा भी यही कहना है। फोन सही करा रहे थे यार, तुम देखना यार, मैं चला रहा था। ये लो, वीवो का जैक निकालो, लगाओ। दूसरा फ़ोन दोस्त का ही बन के मैं खोलूँ। C2 इसी में क्या है, एक फोन रखा हुआ है चालू फोन, वो दे देंगे दुकानदार को। अच्छा। जाएंगे यहाँ से 2000 रुपये में दे देंगे उसे। चालू है। हाँ चालू रखा हुआ है, भैया का था सेट। 2000 रुपये का? अरे 1500 का भी दे देना, उसमें बचा ही क्या है, वो बेकार है। नहीं, वो कह रहा दे देंगे 16 GB 32 32 है 232। फिर तो 3000 का सही, ओ 2000 का सही है फिर तो। हाँ। बहुत ज़्यादा 16 आता है। नहीं 32, वो 32 है, 32। दे देंगे। कहा था उसे हमने बेच देना 2500 रुपये का, दे अपने आप ले लेना 2200 में। वो दिक्कत हो गई खाली। पूरी तो जंग लगी है इसमें। हाँ मुन्ना 100 रुपये मुन्ना भाई। जैसे बताया था ऊपर करना, हल्का हल्का धीरे धीरे ऊपर करो, इसको पकड़ के हल्के हल्के धीरे धीरे, जैसे उखेड़ते हैं। हाँ पूरे में करो। पीछे गुल्लू पे मारा करो। हाँ यार 9 वाट जल्दी चार्ज हो जाए। खाना ही दो देना यार। ले आया मैं?